और एक दूसरे रूम है, उसमें मैं मुर्गी को छोड़ेंगे मेरा, क्योंकि बैकवर्ड फार्म में ये बाहर फ्री रेंज में छोड़ता हूँ, इसीलिए कुछ दिक्कत नहीं। आप मुर्गी को अंदर रखते हैं तो मेटालिंग नहीं कर सकती, क्योंकि ज़्यादा क्लीन और साफ़ करना पड़ता है। मिट्टी होता तो ऐसे ज़्यादा सफाई नहीं कर